क्या बात है? मैं भी ट्राई करती हूँ। इस सूप से तो सारी थकावट दूर हो जाती है। मैं तो ये जिंदगी भर खा सकती हूँ। बहुत स्वादिष्ट है। अच्छा, जरा एक बात बताइए, आप लोग इसे यहाँ कैबेट बुलाते हैं क्या? मतलब मेरी दुनिया मतलब गांव में इसे पत्ता गोभी बुलाते हैं। क्या हुआ? पीछे। पीछे? तुम्हारे पीछे। ओए इंसान, मेरी बात सुनो। फेनरी, वो खाना मुझे भी खिलाओ।